सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक इन न्यू वीडियो। तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करने जा रहे हैं हम लोग का फुल 8 GB गेमिंग माउस जो कि आता है रेड गियर की तरफ से, और इसका कितना प्राइस है वो भी आपको बताऊंगा। तो इसके ऊपर थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। देखने में काफ़ी ज़्यादा ऑसम लगता है ये, और मैं आपको इसका गेमिंग टेस्ट भी करके दिखाऊंगा। मैं इसके ऊपर गेम भी खेल के दिखाऊंगा अपना लैपटॉप से कनेक्ट करके, और इसका एक्सपीरियंस भी आपको बताऊंगा। तो इसके बोर्ड के ऊपर देख सकते हैं आपको रेड गियर का लोगो मिल जाता है, इधर लिखा मिल जाता है MT21 टूर्नामेंट एडिशन। यहाँ पर मेम्ब्रेन गेमिंग कीबोर्ड, ये फुल मैकेनिकल है, और इसके अंदर 3 कलर्स मिलता है जो कि मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा। 13 गोस्ट की मिलता है, तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है मेरे लिए। 13 गोस्ट की, आप सबको पता है गोस्ट के कितना काम आता है आपका गेमिंग एक्सपीरियंस देने में। ये 1000 हर्टेज का पोलिंग रेट, साथ में एम मीडिया, मतलब अगर आप गाना प्ले करते हो तो गाना के हिसाब से ये अपना कलर चेंज भी कर सकता है। और ये विंडोज़ और मैक दोनों के लिए एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा देता है, और दोनों में ये सपोर्ट करता है। विंडोज़ हो चाहे मैक हो, ये दोनों में ही सपोर्ट करता है। तो हम इसका क्विक अनबॉक्सिंग करेंगे और आपको दिखाएंगे। बाहर का तरफ से आप बॉक्स देख लीजिए, थोड़ा पीछे इसको घुमा देते हैं। इसमें कुछ डिटेल्स दिया हुआ है। ये कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बड़ा बॉक्स है, और इसका कीबोर्ड बहुत ही ज़्यादा, यहाँ पर देख सकते हैं विंडोज़ 10 और मैक दोनों पे ये सपोर्ट करता है। ये काफ़ी ज़्यादा ऑसम कीबोर्ड है, तो मैं इसको जल्दी से आपको अनबॉक्स करके दिखाऊंगा। बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, फिर टेबल का पूरा स्पेस ये घेर रहा है, तो हम इसको अनबॉक्स करके दिखा देते हैं आपको। तो ये देख सकते हैं हम लोग का अंदर वाला सामान। तो मैं आपको अच्छा से दिखा, इधर है माउस और इधर है कीबोर्ड। तो ये देख सकते हैं, और इसके अंदर कुछ भी नहीं मिलता है हमें, माउस और कीबोर्ड, कुछ यूज़र मैनुअल्स। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें मिल जाता है अपना वायर। तो वायर का लेंथ है 3.5 मिलीमीटर, तो बहुत ही ज़्यादा देख सकते हैं आप, 3.5 मीटर है, सॉरी मिलीमीटर बोल दिया मैंने गलती से। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा और ब्रेडेड के लिए क्वालिटी का केबल है, और यहाँ पे एक दिया हुआ एक सिक्योरिटी पिन, जिसको ख़राब होने पर आप चेंज कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं इसका केबल का क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छा, ये पूरा ब्रेडेड केबल है। तो हम इसको निकाल लेते हैं, इसको निकाल के हम लोग साइड में रख देते हैं। अब बात करते हैं हम लोग को माउस की तरफ से। तो माउस का वायर भी वही 3.5, और यहाँ पर देख सकते हैं इसका भी दिया हुआ है यूएसबी। और ये देख सकते हैं पूरा पूरा ब्रेडेड केबल है, देख सकते हैं आप, इजीली ये फटने वाला नहीं है। तो ये इतना ही मिलता है हमें बॉक्स में, कुछ यूजर मैनुअल और स्टिकर में। तो देख सकते हैं हम इसको साफ कर लेते हैं, आपको कलर चेंजिंग और आपका गेम खेल के भी आपको दिखाएंगे कि कैसा इसमें गेम चलता है, आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। और माउस का क्वालिटी और कीबोर्ड का क्वालिटी दोनों आपको दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं मैंने टेबल को पूरा साफ कर दिया। देख सकते हैं कितना सारा वायर यहाँ पर फैला हुआ है। 2 केबल में लगता है पूरा मेरा टेबल को घेर लिया है, 2 केबल में ही टेबल घेर लिया है। और हम देख सकते हैं इसकी तरफ, इसको थोड़ा माउस को साइड में रख देते हैं, और ये देख सकते हैं इसका टाइपिंग एक्सपीरियंस भी मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छा से। ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, इसीलिए इसके ऊपर जो कीबोर्ड लिखा हुआ है आपको दिखाई नहीं देगा जब तक ये लाइट ऑन नहीं होगा इसके, तो तब तक ये नहीं दिखता है, बिकॉज इट इज़ अ मैकेनिकल कीबोर्ड। मैकेनिकल कीबोर्ड में ऐसा ही होता है, आपको कलर के हिसाब से ये दिखता है। यहाँ पर रेड गियर का लोगो मिल जाता है आगे। ये आर्म रेस्ट के लिए थोड़ा सा 1-2 सेंटीमीटर का ये है आर्म रेस्ट के लिए। और नीचे हम लोग को एक क्लिप मिलता है अप एंड डाउन वाला, और इसका हिंज के बारे में चेक कर लेते हैं। इसका हिंजेस भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, देख सकते हैं तुरंत ये अटक जा रहा है, तो मेरे हिसाब से अच्छा है। यहाँ पर देख सकते हैं आपको पीछे स्टिकर मारा हुआ रेड गियर का, और इसका वारंटी भी मिलता है। इसका कितना प्राइस है आगे चल के भी बताऊँगा। और यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक फ्रिक्शन रोकने के लिए पैड मिल जाता है, जिससे आपका कीबोर्ड स्लिप नहीं करेगा। और इसको ऑफ करके भी दिखा देंगे, आपको ऑफ करके दिखाते हैं इसका कितना हाइट है, और मैं आपको गेम खेल के भी दिखाऊंगा। तो ये हम लोग का कीबोर्ड आ जाता है, और देख सकते हैं इतना ही ऑफ होता है, ये ऑसम है। और माउस के बारे में बात करें तो माउस का कलर चेंजिंग का ट्रांसफॉर्मेशन मतलब कॉम्बो है। ये नीचे वाला मेटल का पूरा माउस है, इधर प्लास्टिक, और ये रेगुलेटर गोल्डन कलर में आ जाता है। इसका DPI बहुत ज़्यादा बढ़ता है, इतना बढ़ता है कि मैं कंट्रोल भी नहीं कर पाता हूँ। तो अब इसको आपको ये गेम खेल के और उसका कलर भी इफेक्ट दिखा देते हैं सारा। तो गाइस देख सकते हैं इसका कलर, और देख सकते हैं अपना कीबोर्ड का ऊपर का जो अल्फ़ाबेट है वो पूरा विजिबल हो रहा है। और आपको थोड़ा आवाज़ सुना कर दिखा देता हूँ। ऑब्वियसली एक गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो
इस पर थोड़ा सा साउंड करेगा ही, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं साउंड कर रहा है। बहुत ही अच्छा क्वालिटी का देख सकते हैं, आपको पूरा जो कीबोर्ड है वो विजिबल है। इसका मतलब आप रात के अंधेरे में भी काम कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा औसम। ये देख सकते हैं, ये नंबर लॉक का है, और तो हम इसको दबाने से ये हम लोग को एक साइन देता है। और देख सकते हैं कैप लॉक की जैसे मैंने दबाया, इसको ऑफ कर दिया तो ये ऑफ हो जाता है, देख सकते हैं आप, ये देखिए। तो मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छा कीबोर्ड है, और इतने इस कम प्राइस रेंज में। तो मैं इसका प्राइस आगे चल के आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, ये स्क्रॉल डाउन का ऑप्शन जैसे दबाते हैं तो ये पूरा कलर जो है ब्लू कलर में बदल जाता है। देखने में काफ़ी ज़्यादा ऑसम लगता है। 3 तरह का ये कलर प्रोवाइड करता है, एक तो रेड, एक तो ब्लू, और ये पिंक कलर भी बहुत ही ज़्यादा ओपी लगता है और ऑसम लगता है देखने में। तो ये देख सकते हैं, ये माउस का कलर ऑटोमेटिक ट्रांसफॉर्मर वाला ये बदलता रहता है। देख सकते हैं, अब रेड हो गया तो ये थोड़ी देर बाद अपना कलर बदलता रहता है। हम इसको गेम खोल के भी दिखाएंगे आपको। मैंने अपना लैपटॉप का स्क्रीन इससे कनेक्ट कर दिया है, और हम इसको गेम खेल के दिखाएंगे अपना बीच बगी रेसिंग। तो अब इसको साइड में रख देते हैं, हम आपको गेम ओपन करके दिखाते हैं। तो गाइज मैंने गेम ओपन कर लिया है, और इसका कलर थोड़ा चेंज कर देता हूँ। हाँ, तो गाइज देख सकते हैं गेम ओपन हो रहा है। मैं एक हाथ से खेलूंगा, तो आप इस पर इग्नोर मारना, मेरा गेम प्ले उतना अच्छा नहीं है क्योंकि मैं गेम ज़्यादा खेलता नहीं हूँ। तो आपको दिखा देते हैं हम खेल के कि कैसा है। तो गेम स्टार्ट हो गया है, अब प्ले पे क्लिक कर देते हैं, कैरियर पे। फिर मैंने कुछ स्टेप्स खेला है, इसका इजी वाला खेलता हूँ। मेरा भाई कभी कभी खेलता है, मेरे को उतना पता नहीं है, शायद ऐसे स्क्रॉल करता है। और हम लोग खेलेंगे इसका लेवल 5। एक हाथ से खेलने में शायद थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है मुझे, बाकी इसका कंट्रोल मुझे उतना नहीं पता है। इसको स्किप कर देते हैं और आपको दिखा देते हैं अच्छे से। तो देख सकते हैं गाइस, माफ कीजिएगा क्वालिटी के लिए, कोई स्क्रीन उतना अच्छा से विजिबल नहीं होगा। तो गाइस मेरा गेम प्ले का एक्सपीरियंस जो है बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि मैं ये गेम शायद 1-2 बार खेला हूँ और इससे ज़्यादा नहीं खेला हूँ। इसका नाम शायद बीच बगी रेसिंग है जैसा लिखा हुआ था। तो अरे टर्न लेने में तो देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा रिलायबल और अच्छा मुझे एक्सपीरियंस मिल रहा है, देख सकते हैं आप। तो मेरे हिसाब से ये कीबोर्ड जितना कम प्राइस रेंज में है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है मेरे हिसाब से। तो बस गाइस मैं इतना तक ही खेलूँगा, और अगर आपको ये कीबोर्ड ख़रीदना है तो मैं इसका प्राइस बता देता हूँ। इसका प्राइस है 1500 रुपीज़, 1500 रुपीज़, मतलब 1500 रुपये इसका प्राइस है। और इस प्राइस में बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है ये माउस भी, और ये कीबोर्ड भी। माउस का DPI बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, इतना बढ़ जाता है कि मैं कभी कभी इसको कंट्रोल ही नहीं कर पाता हूँ। और इसका DPI आप बढ़ा भी सकते हैं, कमा भी सकते हैं हम। तो इसका अप डाउन होते रहता है, DPI बढ़ भी जाता है, कभी कट भी जाता है। तो मेरे हिसाब से मस्त कीबोर्ड है, और गेमिंग माउस भी तो बहुत ज़्यादा OP है, मुझे ये लगता है पर्सनली। मैं इसको यूज करके देखा हूँ 10-15 दिन से, तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप इसको लेना चाहते हो तो फ्लिपकार्ट, अमेज़ोन दोनों पे 800 रुपये में, 800 बोल रहा हूँ मैं, 1500 रुपये में ये अवेलेबल है। तो मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर आप सिंगल कीबोर्ड लेते हो तो शायद आपको 800 रुपये पड़ेगा, अगर कॉम्बो लेते हो तो 1500। मेरे हिसाब से 1500 वाला बेस्ट है। इसका जो माउस है ये भी काफ़ी ज़्यादा ऑसम है, और इसका रिस्पॉन्स टाइम भी 0.5 मिलीसेकंड है, और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक गेमिंग एक्सपीरियंस ये प्रोवाइड करता है। अगर आप एक न्यू बिगिनर गेमर हो, अगर आपको गेमिंग कीबोर्ड और गेमिंग माउस लेना है, तो आपका ज़्यादा बजट भी नहीं है, 1500 रुपये अगर बजट है तो आपको ज़रूर ये लेना चाहिए। कि मेरे हिसाब से ये वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है 1500 रुपये में। तो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तो ज़रूर मिलना मुझे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।